फाइनली गाइस मेरे पास आ चुका है Realme की तरफ से ब्रांड न्यू स्मार्टफोन Realme 5 Pro। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। आज इस वीडियो में इसका अनबॉक्सिंग करूंगा, उसी के साथ साथ छोटा सा एक रिव्यू भी देने वाला हूँ। कैसा होगा स्मार्टफोन जानने के लिए ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं टेक्निकल बाबा संजय यूट्यूब चैनल। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। बीच में वीडियो का अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक करना। उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। गैस ये है Realme 5 Pro का बॉक्स। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इस स्मार्टफोन का जो हाईलाइट फीचर्स आपको देखने को मिलेगा वो 3.0 फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ 48 मेगापिक्सल क्वाड रियर कैमरा देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो Realme 5 Pro और यहाँ पर बैक साइड की तरफ आपको कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिलेगा। जैसे कि इसका जो वेरियंट आपको देखने को मिलेगा 6GB 64GB वाला वेरियंट मेड इन इंडिया है। दोस्तों चलिए फटाफट बॉक्स को ओपन करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने बॉक्स को ओपन कर लिया। तो बॉक्स के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हो हाय वेलकम टू Realme फैमिली। बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा तो एक छोटा सा बॉक्स, इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा कुछ मैनुअल गाइड बुक्स। ज़्यादातर हम लोग इसको नहीं पढ़ते हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हो इसको रीड कर सकते हो। इसको मैं साइड में रख देता हूँ। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक बैक केस। दोस्तों इसका क्वालिटी ठीक ठाक है, लेकिन दोस्तों अगर आप इस स्मार्टफोन से साथ यूज करना चाहते हो मेरे सजेशन ये है आप बाजार से दूसरा कोई एक बैक केस खरीद कर ले। दोस्तों इस बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं देखने को मिलेगा। इसको मैं साइड में रखता हूँ। तो बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा Realme 5 Pro का स्मार्टफोन। तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। उसी के साथ साथ बॉक्स के अंदर और क्या देखने को मिलता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो एडेप्टर देखने को मिलेगा 5 वोल्ट 4 एम्पियर का देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो खूब 3.0 फास्ट चार्जिंग सपोर्ट Realme 5 Pro के अंदर देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ इस स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिलेगा टाइप सी केबल देखने को मिलेगा। दोस्तों ये बहुत बढ़िया है। शायद ये Realme का पहला स्मार्टफोन है जो टाइप सी के साथ आ रहा है 15,000 रुपीज़ के अंदर। और दोस्तों बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा सिम रिजेक्टर पिन। ये हर स्मार्टफोन के लिए बहुत ही मायना रखता है। दोस्तों ये सब कुछ मैं साइड में रख देता हूँ। तो दोस्तों चलिए फटाफट स्मार्टफोन की तरफ चलते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो Realme 5 Pro का डिजाइन जैसे कि आप Realme 5 के अंदर देखने को मिला था सेम यहाँ पर आपको डायमंड कार्ड देखने को मिलेगा बैक साइड की तरफ। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको डुअल कलर ग्रेडियंट भी देखने को मिलेगा। बैक साइड की तरफ बात किया जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा क्वाड रियर कैमरा। उसी के साथ साथ आपको एक LED फ्लैश और फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पर फ्रंट साइड की तरफ बात किया जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वाटर ड्रॉप नॉच के साथ स्मार्टफोन आने वाला है। दोस्तों यहाँ पर जो हेड की तरफ बात किया जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक नॉइस कंसोलर और कुछ नहीं है। यहाँ पर अब बैक की तरफ बात किया जाए तो स्मार्टफोन के बैक में आपको देखने को मिलेगा 3.5 mm ऑडियो जैक। उसी के साथ साथ एक माइक्रोफोन देखने को मिलेगा, USB टाइप C केबल देखने को मिलेगा और एक स्पीकर देखने को मिलेगा। दोस्तों इसका राइट साइड की तरफ बात किया जाए तो यहाँ पर आपको सिर्फ देखने को मिलेगा पावर ऑन ऑफ करने के लिए बटन और दोस्तों यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और लेफ्ट साइड की तरफ बात किया जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए बटन। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको सिम ट्रे देखने को मिलेगा। गाइस यहाँ पर Realme 5 Pro के अंदर आपको देखने को मिलेगा डेडिकेटेड सिम स्लॉट। यहाँ पे आप डुअल वोल्टेज सिम को यूज कर सकते हो। उसी के साथ साथ आप एक SD कार्ड लगा सकते हो। ये दोस्तों बहुत बड़ा सा फीचर्स है। दोस्तों चलिए फटाफट स्मार्टफोन को बूट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने स्मार्टफोन को बूट करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो Realme पावर बाय एंड्रॉयड। दोस्तों ये स्मार्टफोन जो होने वाला है उसका प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन। दोस्तों मेरे पास जो वेरिएंट आपको देखने को मिलेगा 6GB 64GB वाला वेरिएंट देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर Realme 5 Pro के अंदर आपको देखने को मिलेगा 6.3 इंची फुल HD प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्प्ले का जो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। फुल HD प्लस डिस्प्ले दोस्तों यहाँ पर Realme 5 Pro के अंदर जो देखने को मिलेगा बहुत ही अच्छे खासा है। मुझे लगता है दोस्तों Realme 5 Pro उसका प्राइस का हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा डिस्प्ले प्रेजेंट कर रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको वाटर ड्रॉप नॉच भी देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर फ्रंट साइड की तरफ बात किया जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा इंकु सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर बैक साइड की तरफ आपको देखने को मिलेगा क्वाड कैमरा सेटअप। जो इसका प्राइमरी सेंसर होने वाला है 48 मेगापिक्सल 8 मेगापिक्सल वाइड एंगल के लिए
लिए, 2 मेगापिक्सल माइक्रो लेंस के लिए और 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसिंग के लिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको बैक साइड की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर बात किया जाए इसका ओएस की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कलर ओएस 6 देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो एंड्रॉइड वर्जन देखने को मिलेगा, एंड्रॉइड पाई देखने को मिलेगा। कहने की बात दोस्तों Realme 5 Pro बहुत ही अच्छा खासा स्मार्टफोन होने वाला है। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो प्रोसेसर देखने को मिलेगा, Qualcomm Snapdragon 712 चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसके अंदर जो आपको गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैं छोटा सा PUBG रिव्यू स्मार्टफोन के अंदर दे रहा हूँ। यहाँ पर जो Realme 5 Pro के अंदर जो एक्सपीरियंस मिल रहा है बहुत ही अच्छा खासा, मुझे लगता है दोस्तों ये प्रोसेसर गेमिंग किलर होने वाला है। उसी के साथ साथ स्मार्टफोन के अंदर आप बहुत ही अच्छा खासा PUBG खेल पाओगे। अगर आप डिटेल PUBG रिव्यू देखना चाहते हो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। उसी के साथ साथ यहाँ पर Realme 5 Pro की बैटरी के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 4035 mAh के बैटरी देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ स्मार्टफोन के अंदर HUD 3.0 फास्ट चार्जिंग होने की वजह से इसके अंदर जो बैटरी एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर Realme 5 Pro के अंदर आपको देखने को मिलेगा फिंगरप्रिंट सेंसर, उसी के साथ साथ फेस अनलॉक। दोस्तों चलिए देख लेते हैं Realme 5 Pro के अंदर कितना अच्छा फिंगरप्रिंट सेंसर काम करता है। दोस्तों यहाँ पर मैंने लगाया तो आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही फास्ट देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही फास्ट होने वाला है। तो मैंने यहाँ पर लगाया तो आप यहाँ पर देख सकते हो तुरंत ओपन हो जाता है। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया जो इसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर लगाया, टच किया ओपन हो गया, टच किया ओपन हो गया। दोस्तों चलिए देख लेते हैं इसका फेस अनलॉक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही फास्ट है इसका फेस अनलॉक। तो आप यहाँ पर देख सकते हो तुरंत ओपन हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही फास्ट इसके अंदर जो फेस अनलॉक आपको देखने को मिलेगा, बहुत ही फास्ट। दोस्तों मुझे लगता है Realme 5 Pro के अंदर जो सिक्योरिटी ऑप्शन देखने को मिलेगा बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर काम कर रहा है। उसी के साथ साथ दोस्तों Realme 5 Pro की साउंड क्वालिटी के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पर दोस्तों बाय डिफॉल्ट Realme के हर स्मार्टफोन के अंदर Realme का रिंगटोन देखने को मिलता है। दोस्तों मैं इसको प्ले करने वाला हूँ। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो जो इसका यहाँ पर प्ले मोड होता है। तो यहाँ पर मैंने ओपन किया हूँ, तो यहाँ पर जो साउंड क्वालिटी कैसा है देख लेते हैं। दोस्तों इसका जो साउंड क्वालिटी मुझे लगता है दोस्तों ज़बरदस्त होने वाला है। दोस्तों इसके बाद चलिए इसका कुछ कैमरा सैंपल देख लेते हैं, क्योंकि दोस्तों स्मार्टफोन का जो हाईलाइट फीचर्स देखने को मिलेगा 48 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा। दोस्तों यहाँ पर जो पिक्चर मैंने खींचा हूँ आउटडोर में, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कितना अच्छा तरीके से यहाँ पर पिक्चर को क्लिक किया है। उसी के साथ साथ इस स्मार्टफोन के अंदर जो कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा मुझे लगता है दोस्तों 15,000 रुपीज़ के अंदर कैमरा किलर स्मार्टफोन होने वाला है Realme 5 Pro। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये है दोस्तों पोर्ट्रेट मोड का फोटो। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कितना अच्छे तरीके से बैकग्राउंड को ब्लर भी किया है, कितने अच्छे तरीके से फेस को डिटेक्ट भी किया है। उसी के साथ साथ एक फोटो मैंने लिया हूँ वाइड एंगल शॉट में, तो इसके अंदर जो 8 मेगापिक्सल वाइड एंगल देखने को मिलेगा बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिलेगा। दोस्तों चलिए इसका सेल्फी कैमरा देख लेते हैं। दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा, जो यहाँ पर आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो स्मार्टफोन के अंदर जो सेल्फी कैमरा देखने को मिल रहा है बहुत ही अच्छे तरीके से मिल रहा है। उसी के साथ साथ एक फोटो की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो पोर्ट्रेट मोड में मैंने खींचा हो, तो बहुत ही अच्छे तरीके से बैकग्राउंड को ब्लर भी किया है। मुझे लगता है दोस्तों Realme 5 Pro कैमरा किलर एक स्मार्टफोन होने वाला है। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर कैमरे के अंदर आपको सारा का सारा फीचर्स देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो अल्ट्रा वाइड 48 मेगापिक्सल का फोटो ले पाओगे। उसी के साथ साथ स्मार्टफोन के अंदर आपको नाइट मोड भी देखने को मिलेगा, पैनारोमा मोड भी देखने को मिलेगा, टाइम लैब मिल जाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर स्लो मोशन भी मिल जाएगा। उसी के साथ साथ दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको अल्ट्रा माइक्रो लेंस देखने को मिलेगा। ये पिक्चर मैंने खींचा हूँ अल्ट्रा माइक्रो लेंस से, तो 4 सेंटीमीटर दूर से मैंने खींचा हूँ। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से पिक्चर को यहाँ पर दिखाई दे रहा है। दोस्तों मुझे लगता है दोस्तों 15,000 रुपीज़ के अंदर गेमिंग किलर, कैमरा किलर और दोस्तों अच्छा वाला डिजाइन स्मार्टफोन आपको देखने को मिलेगा Realme 5 Pro के अंदर। मुझे लगता है दोस्तों 15,000 रुपीज़ के अंदर बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है Realme 5 Pro। तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों।
गाइस ये था Realme 5 Pro का अनबॉक्सिंग, उसी के साथ साथ छोटा सा एक रिव्यू। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए, उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं इसी चैनल में इसी तरह का वीडियो एंड लेटेस्ट स्मार्टफोन की अपडेट लाता रहता हूँ सबसे पहले आप लोगों के लिए, तो सब्सक्राइब तो बनता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, टेक केयर फ्रेंड्स।